إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفر ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال الله تعالى في القرآن الكريم والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن والده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور تمام قسم کی تعریف کبریائی بڑائی اللہ وحدہ لا شریک خالق کائنات مالک ارض و سماوات کے لیے ہیں اور لاکھوں کروڑوں درود و سلام ہوں اس ہستی مقدس پہ جن کا نام نامی اسم گرامی محمد اکرم صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ واصحابہ وبارک وسلم ہے۔ وہ ذات مقدسہ مبارکہ مطہرہ کہ اللہ تبارک و تعالی نے جنہیں ہم تمام انسانوں کی ہدایت کے لیے، رہنمائی کے لیے، رہبری کے لیے اس دنیا کے اندر مبعوث فرمایا۔ محترم دینی و ملی بھائیوں، نوجوان ساتھیوں، بزرگوں، بچوں اور پردہ نشین مائیں اور بہنیں، خطبہ مسنونہ کے بعد آپ کے روبرو قرآن مجید کی ایک آیت کریمہ پڑھی گئی ہے جس میں اللہ رب العزت نے ہم بندوں کو مخاطب کرتے ہوئے کہا اور عام انسانوں کو بھی مخاطب کرتے ہوئے اللہ رب العزت نے کہا کہ تم اپنے رب سے ڈرو، اپنے رب کا تقوی اختیار کرو اور اس دن سے ڈرو جس دن نہ بیٹا باپ کے کام آئے گا اور نہ باپ بیٹے کے کام آئے گا۔ اللہ کا وعدہ سچا ہے، اللہ نے جو بھی وعدے کیے ہیں، اچھے کاموں پر جنت کا وعدہ، بھلائی کا وعدہ، خیر کا وعدہ اور برے کاموں پر سزاؤں کا جو اللہ نے وعدہ کیا ہے، یہ سارے کے سارے اللہ کے وعدے سچے ہیں، اس لیے کہ اللہ رب العزت وعدہ خلافی نہیں کرتا ہے۔ اور اللہ تبارک و تعالی ومن اصدق من اللہ قیلا، اللہ سے زیادہ سچی بات کس کی ہو سکتی ہے، اللہ سے زیادہ اچھی اور سچی بات کسی کی نہیں ہو سکتی۔ محترم دینی و ملی بھائیو، اس آیت کریمہ میں اللہ رب العزت نے ہم انسانوں کو اور ازل سے لے کے ابد تک، ابتدا سے لے کے انتہا تک یعنی قیامت تک آنے والی انسانیت کو یہ پیغام دیا ہے کہ اپنی زندگی میں تقوی کو اختیار کرو، تقوی پرہیزگاری کو لازم پکڑو، اس لیے کہ تقوی یہ تمہارے اپنے رب کی وصیت ہے اور ہر انبیاء علیہم السلام کی اپنی قوم کو، اپنی امت کو وصیت ہے۔ وَلَقَدْ وَصَّيْنَا الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَإِيَّاكُمْ أَنِ اتَّقُوا اللَّهَ، اللہ رب العزت نے فرمایا کہ تم سے پہلے جو لوگ کتاب دیے گئے اور تم سے پہلے جو امت تھے، ہر امت کو نبی نے تقوی کی وصیت فرمائی ہے، اس لیے کہ انسان کی کامیابی کا راز تقوی ہے، رزق کے دروازے اور اس کی کنجی تقوی میں ہے۔ اس کے بعد دوسری بات جو اللہ رب العزت نے آیت کریمہ میں کہی ہے، بڑی اہم بات اور بہت ہی غور اور فکر کرنے والی بات ہے، وہ یہ ہے کہ دنیا کے اندر تو انسان مختلف راستے سے کامیابی تک پہنچ جاتا ہے، دنیا کے اندر کامیاب ہونے کے لیے بہت سارے طریقے ہیں، بہت سارے راستے ہیں،
कभी इंसान अपनी मेहनत के बलबूते पहुंचता है, कभी इंसान किसी की सिफारिश और शफात से पहुंचता है, कभी इंसान अपने ओहदे मनसब या अपने बाप दादा का हवाला देकर पहुंचता है। गर्ज़े की दुनिया के अंदर तो कामयाबी के बहुत सारे तरीक़े हैं, बहुत सारे रास्ते हैं, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस आयत करीमा में हम इंसानों के लिए एक हकीकत को बिल्कुल वाज़ह कर देना चाहता है और बता देना चाहता है और कहता है, इस बात को जहन के अंदर बैठा लो ताकि तुम किसी भी तरह की किसी भी गलत फहमी की शिकार ना हो और कल क़यामत के दिन तुम कोई बहाना कोई उज़्र पेश ना कर सको। अल्लाह ने कहा कि कामयाबी का राज आखिरत में कामयाब होने का एक ही रास्ता है और वो रास्ता है इंसान का अपना खुद का अमल। इंसान का अपना अमल ही इंसान को आखिरत में कामयाब कर सकता है। दुनिया के अंदर हो सकता है कि आप मुख्तलिफ रास्ते से मुख्तलिफ तरीके से कामयाब हो जाएं, किसी की सिफारिश से कामयाब हो जाएं, शिफात से कामयाब हो जाएं, हसब व नसब से कामयाब हो जाएं, ओहदे मनसब का हवाला देकर कामयाब हो जाएं, बाप दादा की जायदाद प्रॉपर्टी और उनके ओहदे का हवाला देकर आप दुनिया के अंदर कामयाब हो जाएं, लेकिन याद रखो कि आखिरत में जो दौड़ है, जो भाग है और जो दौड़ आखिरत में होने वाली है, जो मुसाबिका जो मुकाबला होने वाला है आखिरत में कामयाबी के लिए, उस दौड़ को तुम्हें और हमें अपनी रफ्तार से मुकम्मल करनी पड़ेगी। वहाँ हमारे लिए कोई दौड़ने वाला नहीं होगा, वहाँ हमारे लिए कोई भागने वाला नहीं होगा, वहाँ हमारी सिफारिश करने वाला अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के मर्ज़ी के बगैर कोई नहीं होगा, वहाँ हमारा अपना अमल ही हमारी कामयाबी का ज़ामिन होगा। ये बात अल्लाह ने कहा कि इंसान समझ जाओ और किसी भी तरह की गलत फहमी की शिकार मत होना, वहाँ फिर कोई उज़्र और कोई बहाना पेश मत करना। उसके बाद इसी आयत करीमा के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने एक तीसरी बात बताई, कहा कि दो चीज़ों के धोखे से अपने आप को बचाओ दुनिया के अंदर। आखिरत में कामयाबी के लिए ज़रूरी है कि दो चीज़ों के धोखे से अपने आप को बचा कर रखना, एक शैतान उसकी ज़ुर्रियत के धोखे से बचा के रखो, उसकी ज़ुर्रियत का जो मिशन है, शैतान को जो हदफ है इस दुनिया में, इबलीस का जो हदफ है वो ये है कि तुमको सीधे रास्ते से भटका दे, गुमराह कर दे, तुमको नाकाम कर दे, आखिरत में तुम नाकाम हो जाओ। दुनिया की कामयाबी का झांसा देकर, दुनिया में बड़े बड़े ख्वाब दिखाकर, अच्छी अच्छी उम्मीदें दिलाकर वो तुमको आखिरत में नाकाम करना चाहता है, लिहाजा उसके धोखे से आगाह रहो। और एक दूसरा धोखा दुनिया का धोखा है। दुनिया को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कहा कि मताउल गुरूर का, धोखे का सामान कहा। और यह बात जब तक इंसान दुनिया में रहता है इंसान को समझ में नहीं आती, लेकिन जब मौत इंसान के सर पे खड़ी हो जाती है, मौत जब इंसान के जिंदगी के दरवाजे पर खड़ी होकर दस्तक देती है कि मैं अब आना चाहती हूं और तुम्हें यहां से ले जाना चाहती हूं, अब तुम्हारा मामला यहीं पर ख़त्म है, जब मौत इंसान के सर पर खड़ी हो जाती है तब इंसान जब पलट कर अपने ओहदे की तरफ देखता है, अपने मनसब की तरफ देखता है, अपने ख़ानदान की तरफ देखता है, अपने ख़ानदान के उन अफराद की तरफ देखता है जो दुनिया में उसकी हिमायत में लड़ने के लिए तैयार हो जाया करते थे, ये कहकर कि ये मेरा बेटा है, ये कहकर कि ये मेरे ख़ानदान का है, ये कहकर कि ये मेरे हसब व नसब का है, ये कहकर कि ये मेरे ख़ानदान का है, रिश्तेदार है, ये सब कुछ कहकर जो लोग उसकी हिमायत में खड़े हो जाते थे, वो जब पलट कर इन सारी चीज़ों को देखेगा, मकान को देखेगा, आलिशान इमारतों को देखेगा, बिल्डिंगों को देखेगा, तब उसको पता चलेगा कि वाकई में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का जो कुछ वादा था वो वादा सच है। दुनिया तो धोखे की सामान है, दुनिया तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कहा कि लहवो लाइब है, खेल तमाशा है, जिस तरीके से मैंने इससे पहले भी कहा कि जिस तरीके से एक छोटे बच्चे की पूरी कायनात, पूरी दुनिया एक खिलौना जैसी होती है, खिलौने के दरमियान बच्चा बैठकर किसी भी दुनिया के किसी भी चीज को नहीं देखता है, उसी वही खिलौना उसके लिए सब कुछ हुआ करती है, वो उससे छीन लो तो रूठ जाता है, रोने लगता है, मनाने पर भी नहीं मानता है। ये बच्चा खिलौने से खेलता है फिर उससे आगे बढ़ता है तो उसका खिलौना वो और बढ़ जाता है, जब और बड़ा होता है तो उसके खेलने का सामान और बड़ा हो जाता है, फिर वो बिल्डिंगें बनाता है, फिर वो इमारतों की तामीर करता है, फिर वो कामयाबी को हासिल करता है, और जो जो बड़ा होता है उसी तरीके से उसके खिलौना बड़ा होता रहता है, वो खेलता रहता है, खेलता रहता है, यहाँ तक कि वो कब्र में चला जाता है। कहा कि दुनिया के धोखे से भी अपने आप को बचा के रखो। मेरे भाइयों याद रखें, कहने का मतलब ये है कि ये जो हमारी और आपकी ज़िंदगी है, ये ज़िंदगी दरअसल बंदगी का एक सफ़र है, एक सफ़र है, और हमारे लिए सबसे बड़ा चैलेंज है कि हम ज़िंदगी के सफ़र में बंदगी के साथ, अल्लाह की फरमा बरदारी के साथ, कामयाबी के साथ आखिरत तक कैसे पहुँचे। ये हमारे लिए बड़ा चैलेंज है, इसलिए कि इस रास्ते में, इस सफ़र में बड़ी रुकावटें, बड़े चैलेंजेस हैं, यहाँ ईमान को लूटने वाले
अकीदे को लूटने वाले और ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं जो हमें आखिरत के इस सफ़र में कामयाबी से रोकना चाहती हैं। शायर कहता है, ऐ राही मंजिल लुट जाए ना तेरा ज़्यादे सफ़र, लुट जाए ना तेरा ज़्यादे सफ़र, सयाद हज़ारों घात में दाम लगाए बैठे। कि मतलब यहाँ शिकारी तेरे ईमान को लूटने वाले बैठे हैं, तेरे अकीदे को उचकने के लिए तेरे इस जिंदगी के रास्ते पर, इस सफ़र में बहुत सारी रुकावटें बैठी हुई हैं। लिहाजा तू अगर समझ के चलता है, इस बात को समझ के चलता है कि आखिरत यही असल कामयाबी है, तो ये जो दुनिया रुकावट बनी हुई है ये तेरे लिए रास्ता बन जाएगी। अगर इस बात को नहीं समझेगा, इस बात को नहीं समझेगा कि दुनिया के अंदर तू मुसाफिर है, तेरी हैसियत एक मुसाफिर की है, जिंदगी सफ़र है, और मुसाफिर एक सफ़र में कैसे ज़िंदगी गुजारता है, कहीं क़याम कैसे करता है, और इस सफ़र में उसकी उम्मीदें क्या क्या होती हैं, वो क्या क्या उम्मीदें लगा के रखता है, अगर इस बात को दुनिया में रहते हुए इंसान समझ जाता है, तो यही दुनिया जो बहुत सारे लोगों के लिए रुकावट बन जाती है, ऐसे आदमी के लिए रास्ता बन जाएगी, और रास्ता बन जाएगी, वो और आगे बढ़ते जाएगा, अगर वो दुनिया की हकीकत को और आखिरत की ज़िंदगी को सामने रख के दुनिया गुजारेगा। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कहा कि सबसे पहले जिससे तुमको होशियार रहना है, एक मोमिन बंदे को आगाह होना चाहिए, वो है इस शैतान उसकी ज़ुर्रियत से आगे रहा। इससे पहले शैतान के वसवसे और इसके ताल्लुक से बातें हुई, लेकिन ये जितनी बातें की जाए उतनी कम बातें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बार बार एक मकाम पर नहीं, हम एक बार ये बात कह के क्यों ठहरे, अल्लाह ने जब सैकड़ों दफ़ा कुरान मजीद में हमको बार बार कहा है, तो हम बार बार इस पर गुफ्तगू क्यों ना करें, हम बार बार इसको अपने जहन में क्यों ना बैठाएं। अल्लाह कहता कि शैतान इबलीस ये तुम्हारा सबसे बड़ा दुश्मन है, असली दुश्मन है, और ये कभी गवारा नहीं कर सकता कि तुम कामयाबी के साथ आखिरत के सफर में चलते रहो, इसलिए कि उसने अल्लाह से वादा किया है, अल्लाह से वादा किया है, ला कुदन लहुम सिरातकल मुस्तकीम, के अल्लाह तूने मुझे धुतकार दिया, तूने मुझे गुमराह कर दिया, मैं बेकार हो गया, मैं नाकाम हो गया, लिहाजा मेरी जिंदगी का मिशन यह है सुरूए जमीन पर मैं तेरे बंदों को नाकाम करके रहूंगा, ला कुदन लहुम सिरातकल मुस्तकीम, किसी अलग रास्ते पर नहीं कहकर मैं बैठूंगा, आउट रास्ते पर नहीं, ला कुदन लहुम सिरातकल मुस्तकीम, कि मैं सिरात मुस्तकीम पर बैठ कर गुमराह करूंगा और थकूंगा नहीं, तेरे बंदों को गुमराह करने में कोई कसर नहीं छोड़ूंगा, लआतियन्नहुम मिन बैनि अयदीहिम व मिन खल्फिहिम व अन अयमानिहिम व अन शमाइलिहिम, आगे से आऊंगा, पीछे से आऊंगा, दाएं से आऊंगा, बाएं से आऊंगा, हर तरफ से वार ही वार करूंगा, हमला ही हमला करूंगा, किसी वार में तो मुझे कामयाबी मिल ही जाएगी, अकीदे में भटकाऊंगा। ये देखिए जो आयत करीमा मैंने पढ़ी है, ये आयत करीमा समझ से ताल्लुक रखती है, कि उसने ये नहीं कहा कि मैं सिरात मुस्तकीम यानी जो सीधा रास्ता होगा उसके दरवाजे पर खड़े होकर इंतजार करूंगा और जो उस पर चलने जाएगा उसको हटा दूंगा, बहका दूंगा, ऐसा नहीं कहा, कहा ला कुदन लहुम सिरातकल मुस्तकीम, सीधे रास्ते पर ही बैठकर। मतलब यह होता है कि एक तो वो लोग हैं जो सीधे रास्ते से हटे हुए हैं, वो तो हटे हुए, उनको तो शैतान ने ख्वाहिशात के रास्ते से, ख्वाहिशात के तरीके से, आरजू और तमन्ना के रास्ते से गुमराह कर दिया है, उनको दीन पर आने, सीधे रास्ते पर आने ही नहीं दिया, वहीं से दूर कर दिया। मतलब यह है कि वो लोग भी चाको चौबंद रहे जो सीधे रास्ते पर चल रहे हैं, इसलिए कि वो कहा कि मैं सीधे रास्ते पर बैठकर गुमराह करूंगा, बिदात ये भी सीधे रास्ते पर चलने वाले गुमराही के शिकार होते हैं, अखलाक के रास्ते से गुमराह करूंगा, बिदात के रास्ते से गुमराह करूंगा, दीन के नाम पर अच्छे कामों का झांसा देकर, दीन के कामों का झांसा देकर कि ये दीन का काम है, ये अच्छा काम है, ये अल्लाह को खुश करने वाला काम है, ये अच्छा काम है, ये अल्लाह की इबादत का काम है, ऐसे रास्तों से मैं उसको गुमराह करूंगा, यानी खैर के रास्ते से, यानी खैर के रास्ते से मैं उसको शर का रास्ता दिखाऊंगा। तो मतलब यह है कि वो कहता है कि हर तरफ से मैं वार ही वार करूंगा। इससे पहले मैंने एक मिसाल दी कि जिस तरीके से एक सिपाही मैदान जंग में खड़ा हुआ करता है और किस तरीके से उसके अंदर बेदारी होती है, मोमिन को ऐसे ही बेदार होना चाहिए, वो बेदार रहता है, जागता हुआ रहता है, उसकी कोशिश ये होती है कि मेरा पलक एक लम्हे के लिए झपके, मैं किसी वार से बिल्कुल गाफिल ना हो जाऊं, यहां से भी तीर आ सकता है, वहां से भी तीर आ सकता है, यहां से भी तीर आ सकता है, तीर किसी भी जगह से आ सकता है, लिहाजा वो सिपाही बहुत चाको चौबंद होता है। मोमिन को भी मेरे भाई अपनी जिंदगी में ऐसे ही चाको चौबंद होना चाहिए, गाफिल नहीं होना चाहिए, किसी भी रास्ते से आप पर हमला हो सकता है, अखलाक के रास्ते से हमला हो सकता है, इबादत के रास्ते से हमला हो सकता है, इल्म के रास्ते से हमला हो सकता है। मैंने कहा था इससे पहले एक मिसाल दी थी कि एक आलिम को गुमराह करता है बेअमली के रास्ते से गुमराह करता है, बदअखलाकी के रास्ते से गुमराह करता है, एक इबादत गुजार को गुमराह करता है बेइल्म के रास्ते से,
उसको इल्म से हटा देता, इबादत में लगा देता। इबादत ही इबादत, इबादत करते रहो, इल्म से क्या वास्ता तुम्हारा, इल्म से तो उलमा का ताल्लुक है। इबादत करते रहो, उलमा को गाफिल कर देता है, इबादत से गाफिल करके, अखलाक से गाफिल करके, तो उसका वार किसी भी तरीके से आता है। इसलिए कि उसने वादा किया, वाला तजिद वक्तरहुम शाकिरीन, फिर उसने कहा कि मैं तेरे किसी भी बंदे को शुक्रगुजार होने दूंगा, मैं तो उनको इतना अंधा कर दूंगा कि वो कभी अपने आप पर गौर फिक्र नहीं कर पाएंगे, कभी गौर नहीं करेंगे कि अल्लाह ने मुझको कितनी नेमतें दी हैं, ये हाथ पैर, ये आंख, ये सब कुछ सलाहियत है, सोचने की सलाहियत है, अकल जैसी सलाहियत है, जिसकी वजह से, जिसकी बुनियाद पर आज इंसान इतनी तरक्की कर रहा है। अल्लाह मैं ये फुर्सत ही नहीं दूंगा उनको कि वो तेरे नेमतों पे गौर करके तेरी शुक्र अदा करें। वला तजिदु अक्तरहुम शाकिरीन, और तो उनको शुक्रगुजार नहीं पाएगा। तो अल्लाह ताला कहता है शैतान के इस वादे को बताते हुए, शैतान के इस मिशन को अल्लाह ताला बताते हुए हमसे और आपसे कहता है कि आगाह रहो, आगाह रहो। शैतान दुश्मन है तो दुश्मन से दोस्ती मत करो। इन शैतान लकुम अदू फत्तखिदूहु अदू, शैतान तुम्हारा दुश्मन है, और याद रखो कि दुश्मन से दोस्ती ये खतरे से खाली नहीं हुआ करती, उससे दोस्ती ना करो, उसके रास्ते पे ना चलो। इन्नमा यदउ हिज़्बहु लियकूनु मिन असहाबिस सईर, इसलिए कि शैतान से दोस्ती करेगा, शैतान के रास्ते पर चलेगा तो शैतान उसको अपने साथ जहन्नम में लेके जाएगा। इसीलिए कहा कि ज्यादा से ज्यादा इबादत करो, जिक्र अस्कार करो, आखिरत को याद करो, कब्र के मरहलों को याद करो, ऐसी बातों को याद करो, ऐसे मजलिसों में अपने आप को बैठाओ, ऐसी बातों को अपने आप पे सुनने का आदि बनाओ, ऐसी मजलिसों में, ऐसे महफिलों में बैठो, ऐसे दोस्तों की सोहबत को अख्तियार करो जिनमें बैठने से, जिनकी सोहबत से, जिनके वास्ते से तुमको अल्लाह की याद आ जाए, कब्र का अजाब याद आ जाए, और आखिरत की सजाएं और आखिरत में जो कुछ होना है, आखिरत की जिंदगी तुमको याद आ जाए। इसीलिए नबी करीम अलैहिस्सलाम की एक हदीस, उसमें आपने फरमाया कि ज्यादा से ज्यादा सजदा करो, नमाजों का एहतमाम करो। आज देखिए हमारे यहाँ नमाजों में कितनी गफलत है, इतना बड़ा मजमा कि मस्जिद भरी हुई है और फिर बाहर चटाई बिछानी पड़ती है। अल्हम्दुलिल्लाह मैं तो अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ, यह भी एक बहुत बड़ा काम है। जुमा के दिन की अपनी अहमियत है, अपना मकाम है, अपना मर्तबा। इससे पहले मैंने जुमा की फजीलत पर यह बात कही थी कि जुमा के दिन की अहमियत बड़ी अहमियत है, कम से कम जुमा के दिन लोग इकट्ठा हो रहे हैं, ये बहुत बड़ी खुशी की बात है। लेकिन दुख की बात यह है कि इसके बाद का क्या, इसके बाद का नमाजों का क्या, इसके बाद की नमाजों की अहमियत क्या हमारी जिंदगी में नहीं है। जुमा में आप सुनकर जाते हैं, जुमा में आप आकर बैठते हैं, धूप के अंदर बैठते हैं और इतना सब कुछ बर्दाश्त करते हैं, लेकिन उसके बाद क्या, क्या लेकर जाते हैं हमारी जिंदगी में, कौन सी तब्दीली आती है। हमको जुमा के बाद इसका मुहासबा करना चाहिए, सोचना चाहिए। हमारे यहां तो नमाज से गफलत है, जो शैतान को रुला देने वाली चीज है, जिससे शैतान रोता है, तन्हाई में जाकर रोता है। नबी करीम अलैहिस्सलाम की हदीस है, एतज़र शैतानु यबकी, तन्हाई में जाकर शैतान रोता है, धाड़े मार मार कर रोता है कि उमिर इब्न आदम बिसुजूदी फस्तजद्दा फलहुल जन्ना, कि इब्न आदम को सजदे का हुक्म दिया, उसने सजदा किया, उसके लिए जन्नत है। और एक मैं बदनसीब हूं, बदकिस्मती है मेरी, उमिर तो बिसुजूद, कि मुझको भी सजदे का हुक्म दिया, फअबैतु, तो मैंने इनकार कर दिया सजदे से, फलियन्नार, तो मेरे लिए तो जहन्नम है। आज देखिए नमाज एक कितनी बड़ी चीज है, शैतान को रुला देने वाली है, शैतान के वार से ज्यादातर उसके हमले से वार से बचाने वाली चीज है, जिंदगी में इनकलाब पैदा करने वाली चीज है, बुराई से रोकने वाली चीज है। आज कितने मुसलमान खुसूसन नौजवान नमाज को छोड़ते हैं, और ऊपर से गलती यह होती है, नमाज छोड़ने का बहाना यह होता है कि हम नापाक हैं, नापाकी को बहाना बना बनाकर आज कितने नौजवान नमाज को छोड़ते हैं। मैं तो नापाक हूं, यहां मस्जिद में भी कली की बात है, एक साहब डांट रहे थे किसी को, तो वो तो मौका तो अच्छा ही लगा मुझे कि ऐसे मौके पर डांटना, किसी को बेइज्जत करना, अच्छे से समझा कर बैठा कर समझाना चाहिए। लेकिन चूंकि उनकी जो फिक्र थी वो अच्छी बात थी, यहां तक आप आते हैं, उलमा से बड़े बड़े सवाल करते हैं, बैठकर घंटों घंटों आप उनका वक्त लेते हैं, लेकिन उसके बाद जैसे अजान होती है फौरन निकल कर बाहर पूछो तो क्या कि नमाज पढ़ लीजिए, नहीं मैं नापाक था, जुमा के दिन से नमाज पढ़ूंगा, जुमा के दिन बेचारा ये आता है सच धबर कर आता है, बड़ी अच्छी चीज है, ऐसे ही आना चाहिए, और उसके बाद पूरे दिन जुमा के दिन नमाज पढ़ी, ये इरादा किया कि जुमा के दिन से इंशाल्लाह मैं नमाज पढ़ूंगा, अच्छा हो जाऊंगा एकदम, नहाता है उसके बाद मस्जिद आता है, फिर एक दो नमाज में और आता है, फिर फजर तक उसकी बत्ती गुल,
नापाकी का बहाना बना कर, बताइए मैं नापाक हूं, मैं नापाक हूं, और भी बहाना कर रही है, बच्चों को खिलाती हूं नापाक हो जाती हूं। और अभी कितने लोगों को, हम तो खुद होटल में कभी कभी बैठते हैं, हम खुद देखते कि चाय का कतरा अगर गिर जाता कपड़े पे, तो और उठकर ऐसे भागते जैसे कोई आग की चिंगारी गिर गई हो जिस्म पे। पानी है तो पानी से धोएगा, नहीं होगा रस्ते में होगा तो बिस्लेरी की बॉटल खरीद कर उस चाय के दाग को धोएगा, लेकिन धोएगा। और पेशाब का खतरा आपके जिस्म पर लगता है, जिसका आप बहाना बनाते हैं, हम बहाना बनाते हैं कि हम नापाक है, उसका क्या, उसकी गलाजत का, उसकी कबाहत का, उस पर जो सजाएं सुनाई गई हैं कि कब्र में सबसे ज्यादा जो अजाब होगा, आमतु अजाब अल-कब्र मिन अल-बौल, कब्र में सबसे ज्यादा जो अजाब इंसान को दिया जाएगा वो पेशाब के छींटे से ना बचने की वजह से दिया जाएगा, उसकी फिक्र नहीं है। तो ये शैतान के वार से हमले से बचने के लिए, क्योंकि शैतान सबसे बड़ा दुश्मन है आखिरत के सफर में, आखिरत में कामयाबी से चलने के लिए हमको और आपको रोकने वाला सबसे बड़ा रास्ता ये शैतान का रास्ता है। तो शरीयत ने हमको कहा, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कहा कि आगाह रहो, जगह जगह पे कहा कि आगाह रहो, होशियार रहो, चाको चौबंद रहो, चाहे ईमान वाले हो तुम, तौहीद परस्त हो तो भी आगाह रहो। इसलिए कि शैतान जब देखता है कि तौहीद परस्त को गुमराह नहीं कर पाता, मोहिदीन को गुमराह नहीं कर पाता, नमाजी को गुमराह नहीं कर पाता है, तो क्या करता है, इख्तलाफ डाल देता है, आपस में लड़वाता है, अना के जरिए से लड़वाता है, किबर और तकब्बुर के रास्ते से लड़वाता है कि मैं तुझसे बड़ा, तू मुझसे छोटा, मैं इतना कमाता हूं, तू इतना कमाता है, तू फला है, तू फला है। तो वो तो हर रास्ते से आएगा, जब देखा कि ये लोग ये शिर्क नहीं करते हैं, अब ऐसा है कि इनको किसी और रास्ते से गुमराह किया जाए, किसी और तरीके से गुमराह किया। तो शैतान हर तरीके से हम पर और आपको वाह करेगा, लिहाजा मोमिन को चाहिए कि वो चाको चौबंद रहे, आगा रहे। मेरे भाइयों, बंदगी के सफर में हमारे सामने जो दूसरा बड़ा चैलेंज है ना, वो है हमारे अपने नफ्स। नफ्स पर भी बहुत ही तफसील से गुफ्तगू हुई, लेकिन फिर भी चूंकि इस जुमने बात आई तो बता दूं कि इस रास्ते में बंदगी के, जिंदगी के सफर में, और इस रास्ते में जो हमारे ईमान को, अकीदे को खराब करने वाली जो चीज़ है, जो उचकने वाली चीज़ है, वो है हमारा नफ्स है। ये दुश्मन हमारे अपने अंदर बैठा हुआ है। और याद रखिए कि अंदर का जो दुश्मन होता है, हमारी अक्सर व बेशतर शिकस्त बाहर के दुश्मन से कम अंदर के दुश्मन की वजह से ज्यादा हुई है, अंदर के दुश्मन की वजह से ज्यादा होती है। लिहाजा नफ्स ये अंदर का बैठा हुआ दुश्मन है, जिस पर इंसान गौर नहीं करता, जिसकी तरबियत नहीं करता, जिसको शैतान के हवाले कर देता है, फिर शैतान उसकी तरबियत करता है, उसको जब खाली छोड़ देता है, उसकी तरबियत नहीं करता, उसकी तस्किया नहीं करता है, उसकी इस्लाह की फिक्र नहीं करता है, उस पर गौर फिक्र नहीं करता है, तन्हाई में बैठकर सोचता नहीं कि आज मुझसे कितनी गलती हुई, मेरा नफ्स मुझको बरगला रहा है कि नहीं, मेरा नफ्स मुझको कहां तक ले जा रहा है, जब अपने नफ्स का मुहासबा नहीं करता है, छोड़ देता है बेलगाम, तो शैतान फिर उसको लेता है और उसकी तरबियत करता है, उस पर मुसल्लत होता है, उसको अपने तरीके से फिर हैंडल करता है। जब इंसान अल्लाह रब्बुल इज्जत के बताए हुए तरीके को छोड़ देता है, नफ्स को ऐसे ही बेकार छोड़ देता है, हवाले कर देता है, तो शैतान तरबियत करता है। इसीलिए शरीयत ने कहा कि नफ्स से आगाह रहो, दुआओं का अहतमाम करो, दुआएं सिखाई गई कि ऐसे वक्त में ये दुआ पढ़ो। नबी करीम अलैहिस्सलाम की शख्सियत आप सोचिए कि जिसके अगले पिछले गुनाह माफ कर दिए हो, जो नबी हो, अंबिया हो, ऐसे लोगों का हाल ये था कि वो अपने नफ्स के बारे में गौर करते थे, दुआओं का अहतमाम करते थे। खुतबे के आगाज में नबी करीम अलैहिस्सलाम बड़े अहतमाम से दुआ पढ़ते थे, वनाऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना, कि नफ्स के शर से अल्लाह तेरी पनाह मांगता हूं। तो ये जो नफ्स है, इसका तज़किया करना जरूरी है, इसके बारे में सोचना जरूरी है, इसके अंदर पैदा होने वाले ख्वाहिशात को कम से कम करना जरूरी है, और उन रास्तों को अख्तियार करना जरूरी है जिन रास्तों से नफ्स की इस्लाह हो सके। नफ्स चाहता है, जिस्म चाहता है, जिनसी ख्वाहिशात चाहता है, निकाह करो, निकाह करके इसको डील करो। इस ख्वाहिशात को शरीयत ने कुचलने की तालीम नहीं दी और लोगों की तरह कि धूप में बैठ जाओ, बदन खोलकर नंगे हो जाओ, ठंडी में चले जाओ, फला जगह ऐसा करो, आग के सामने अपने आप को करो, आग के हवाले करो। ये तरीका शरीयत ने हमको आपको नहीं सिखाया। शरीयत ने हमको कहा कि तुम्हारे अंदर अगर किसी औरत की ख्वाहिश है, जिनसी ख्वाहिश है, तो फिर काम यह करो कि उससे डील करो, निकाह करो, निकाह कर लो, जायज तरीके से किसी औरत को अपने जिंदगी के अंदर शामिल कर लो, इस दवा की जिंदगी इख्तियार करो, निकाह करके इस ख्वाहिश को डील करो। माल की ख्वाहिश है, माल चाहते हो तो हलाल तरीके से जाओ, मेहनत करो, मजदूरी करो। तुम्हारे अंबिया अलैहिस्सलाम की सुन्नत है कि बकरियों को चराया करते थे, तुम भी तिजारत करो, तुम भी मेहनत करो। माल की ख्वाहिश है तो कुचलो मत, अच्छे तरीके से इसको डील करो, डील करने की कोशिश करो। तो ये नफ्स है जो हमारे लिए सबसे बड़ा चैलेंज है, जिसको हमको और आपको क्या है,
जिसकी इस्लाह करनी है, जिसका मुराकबा करना है, मुआखजा करना है और इस पर गौर करना है, इसको हमेशा चाको चौमक। जिस तरीके से देखिए ना, कोई सफ़र में आदमी सामान, यह नफ्स हमारा बहुत कीमती चीज़ है, अगर इसकी इस्लाह करें, सफ़र में आदमी किस तरीके से अपने जहाँ जेब है उस पर निगाह रखता है, निगाह रखे हुए रहता है कि कोई मार ना ले जेब से कुछ, कोई पैसा ना ले ले, उसी तरीके से ज़िंदगी के सफ़र में हमेशा अपने नफ्स के बारे में आगाह रहना कि शैतान कहीं इसको उचक तो नहीं रहा है, कहीं शैतान इस पर हुकूमत तो नहीं कर रहा है, कहीं शैतान अपने तरीके से इसकी तरबियत तो नहीं कर रहा है, ये मेरा नफ्स मुझको कहाँ तक ले जा रहा है। आदमी को तनहाई में बैठकर कहा जाता है कि नफ्स की इस्लाह का एक तरीका ये है कि इंसान मुआखजा करे, रात में जब बैठे सोए तो फिर गौर करे पूरे दिन के बारे में कि नफ्स ने मुझसे क्या क्या करवाया, मुझको कहाँ तक खींच कर ले जा रहा है। मुआखजा करे, मुराकबा करे और उसकी इस्लाह करने की कोशिश करे। तो ये हमारे सामने दूसरा जो चैलेंज है मेरे भाइयों, ज़िंदगी के इस सफ़र में आखिरत की कामयाबी से रोकने वाला जो रास्ता, जो जो चीज़ हमारे लिए जो चैलेंज है, वो हमारा अपना नफ्स है, जिससे हमको और आपको आगाह रहना चाहिए। हमें और आपको हमेशा उसकी इस्लाह की फ़िक्र करनी चाहिए और इस्लाह के जो तरीक़े शरीयत ने बताए हैं उसको इख्तियार करना चाहिए। मेरे भाइयों, ये जो सफ़र है, बसा अवकात क्या होता है कि इस सफ़र के जो मुसाफिर होते हैं वो कभी गफलत के शिकार हो जाते हैं। सफ़र में कोई अच्छी चीज़ दिखती है तो समझते हैं कि बस ये यही तो हमारी दुनिया है। सफ़र में कहीं अगर आराम मिल गया तो बहुत आराम से सो जाते हैं, अब भूल जाते हैं कि मैं तो एक मुसाफिर हूँ भाई। कुन फिर दुनिया का अन्ना का गरीब और आबिरु सबील। आदमी हमेशा सफ़र में, देखिए हमारी यही कैफियत होती है, हम कहीं भी जाते हैं तो कोई भी अच्छी चीज़ मिल जाए तो हम उसको हमेशा नहीं समझते कि हमेशा हमको मिलने वाली है, हम उसको एक रह गुजर का सामान समझते, ज़्यादा सफ़र समझते हैं कि बस सफ़र में हम थे, हमको मिल गया, हम खाएं फिर अपने रास्ते पे निकल जाएंगे। तो इसमें क्या होता है कि बाज़ दफ़ा सफ़र में सफ़र करते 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 कुछ लोगों को नींद आ जाती है, कुछ लोग बड़े आराम से सो जाते हैं, कुछ लोग गाफिल हो जाते हैं, कुछ लोग भूल जाते हैं कि हम मुसाफिर हैं भाई, अपने रास्ते पर और आगे बढ़ते चलो, ये ज़िंदगी नहीं है, ये ठहराव नहीं है, ये क़याम की जगह नहीं है, ये तो सफ़र है। जब आदमी ये भूल जाता है तो अल्लाह ताला उसको आगाह करता है, उसको आगाह करता है, उसको झिझोड़ता है, उसको याद दिलाता है कि देखो ये जो तुम्हारी ज़िंदगी है ये बंदगी का सफ़र है, आखिरत तुम्हारी मंजिल है, यहाँ जो चीज़ तुमको मिल रही है इसको ज़्यादा सफ़र समझो, इसको हमेशा हमेशा का सामान मत समझो। फिर अल्लाह ताला बंदे को याद दिलाने के लिए उसको झिझोड़ता है, आगाह करता है। कैसे आगाह करता है? कभी तूफान के ज़रिए से, कभी सैलाब के ज़रिए से, कभी बीमारी के ज़रिए से, कभी भुखमरी के ज़रिए से, कभी माशी तंगी के ज़रिए से, मुसीबतों के रास्ते से अल्लाह ताला बंदे को आगाह करता है कि जागो और अपने ज़िंदगी का, बंदगी का ये जो भूला हुआ तुम्हारा सबक है, जो दर्स तुम भूल चुके हो और तुमने दुनिया को ही सब कुछ समझ लिया है, तुम इससे बेदार हो जाओ। तो अल्लाह ताला जगाता है, बीमारी देकर जगाता है, अपने करीब करता है, आओ और करीब आ जाओ, जागो, ये दुनिया हमेशा की जगह नहीं है, सेहत है, सेहत ख़त्म हो जाएगी, बीमारी के ज़रिए से अल्लाह ये एहसास देता है, माल है, गुर्बत देकर अल्लाह ये एहसास देता है कि इसको ख़त्म हो जाना है। अपनी ज़िंदगी पे गौर करो, तुम्हारे जैसे कितने लोग थे, तुम्हारे सामने थे, कितने उरूज पर थे, कितने ज़वाल पे आ गए। तो यहाँ कुल्लु मन अलैहा फ़ान, यहाँ की हर चीज़ ख़त्म हो जाने वाली है। मैंने इससे पहले भी कहा था कि इंसान के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने खुद, इंसान अगर अपने आप में गौर करे तो अल्लाह ने जो उसके अंदर जो तमन्नाएं इंस्टॉल करके रखी हैं वो दरअसल यही है कि इंसान को यहाँ उसके मुताबिक नहीं मिल पाएगी। इसी वजह से आप देखें कि इंसान को कितनी भी चीज़ें मिल जाती, इंसान बेचैन ही रहता, और की तमन्ना करता रहा, और की तमन्ना, ये इसलिए ये और वहाँ ख़त्म होगा, ये वहाँ ख़त्म होगा, जन्नत में मिलने वाली नेमतों से ख़त्म होगा। दुनिया में आपको सिर्फ ज़रूरत और हाजत के बकदर मिलती है, वहाँ आपको चाहत के बकदर मिलेगी, जितना चाहेंगे, जितना चाहेंगे। वलकुम फीहा मा तश्तही अनफुसुकुम, तुम्हारे लिए उसमें तुम्हारी चाहत के मुताबिक है, दुनिया में हाजत के मुताबिक है, ज़रूरत के मुताबिक है, बहुत कुछ चाहोगे लेकिन उतना ही मिलेगा जितनी तुम्हारी ज़रूरत पूरी हो जाए। तो अल्लाह ताला बंदे को आगाह करता है, जगाता है कि सोए हुए इंसान, गफलत की नींद मारने वाले इंसान, जाग, ये तेरी हमेशा की जगह नहीं है, ये कामयाबी जो तुझको मिली है वो हमेशा की कामयाबी नहीं है, ये जो सेहत तुझको मिली है वो हमेशा के लिए नहीं है, हर चीज़ को जवाल है, तू असल मुसाफिर है आखिरत के सफ़र में, तू अपने आप को जारी वसारी रख,
तो अल्लाह ताला बंदे को झिझोड़ता है मुसीबतों के जरिए से। कुरान में अल्लाह ताला कहता है وَبَلَوْنَاهُمْ بِالْحَسَنَاتِ وَالسَّيِّئَاتِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ कि हम मुसीबतों के जरिए से, खुशियों के जरिए से अपने बंदे को क्या करते हैं, जगाते हैं ताकि बंदा मेरे करीब हो जाए। ऑस्ट्रेलिया के अंदर आपने देखा होगा कि एक साहब अली बना उनका नाम था, 2018 में रमजान के महीने में उनकी वफात हुई थी। बड़ा ऐशो आराम करने वाला शख्स, नौजवान था, बहुत ही आराम पसंद, लग्जरी लाइफ, स्टैंडर्ड गाड़ी में बैठकर घूमना। उसके इंटरव्यू में मालूम हुआ कि उसके टॉयलेट में जाने वाला जो चप्पल था वो हजारों का चप्पल था, उसकी टोपियां हजारों में, उसके कपड़े हजारों में, इतना ऐश और आराम की जिंदगी गुजारने वाला वो अली बनात, वो नौजवान कैंसर का मरीज हुआ। और उसने ये कहा कि असल में ये कैंसर अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से दिया हुआ मुझको तोहफा है, मैं बहुत दूर था अल्लाह से, अल्लाह ने इस बीमारी के जरिए से, इस तोहफे के जरिए से मुझको अपने करीब कर लिया। उससे पूछा गया कि ये जो तुम्हारी आलीशान गाड़ी है, करोड़ों की गाड़ी है, फरारी कुछ ऐसे गाड़ी थी, कहे जो गाड़ी है, इस बीमारी की हालत में, इस सेहत के जवाल में, जब तुम कब्र के करीब जा रहे हो, मौत के मुंह में जा रहे हो, इस वक्त तुम इस गाड़ी के ताल्लुक से तुम्हारा क्या नजरिया लगता है? मैंने कहा था ना कि जब इंसान के स्तर पर मौत आएगी, इंसान जब पलट कर इन तमाम चीज़ों की तरफ देखेगा तो लगेगा वाकई में तो खिलौना था, ये तो ऐसे ही खिलौना था जैसे छोटे बच्चे के लिए खिलौना होता है, तब उसको पता चलेगा धोखे का सामान है। उसने कहा कि ये जो मेरी करोड़ों की गाड़ी है, इस वक्त मुझे इसके ताल्लुक से मेरा नजरिया है कि इस गाड़ी को बेच कर अफ्रीका के किसी गरीब बच्चे के पैर में चप्पल पहना दो, मुझे उससे ज़्यादा खुशी किसी और चीज़ में नहीं हो सकती। यानी उसके चप्पल पहनने की वजह से मैं जिस गाड़ी पर बैठ कर कभी चढ़ा करता था, जिस गाड़ी पर फख्र गुरूर के साथ मैं सवार हुआ करता था, इसको बेच कर अफ्रीका के किसी नंगे बच्चे को चप्पल और लिबास पहना देने में जितनी मुझको खुशी होगी, किसी और चीज़ में खुशी नहीं होगी। बीमारी के जरिए से अल्लाह ताला छिजोड़ कर बंदे को अपने करीब करता है। आफतों के जरिए, मुसीबतों के जरिए से जब बंदा गाफिल हो जाता है, सो जाता है, दुनिया को सफर समझने के बजाय दुनिया को ही सब कुछ समझ लेता है, तो अल्लाह ताला बंदे को झिझोड़ता है, अपने करीब करता है। और याद रखिए कि वो सेहत, वो ऐशो आराम की जिंदगी, वो लज्जत राहत की जिंदगी उस मुसीबत की जिंदगी से बेहतर नहीं हो सकती जिस मुसीबत के जरिए से, आफत के जरिए से, बीमारी के जरिए से आप अल्लाह के करीब हो गए। वो सेहत मुसीबत है, वो सेहत बेकार है, वो आराम बेकार है, वो लज्जत बेकार है जो आपको अल्लाह रब्बुल इज्जत के जिक्र से गाफिल कर दे, अल्लाह की बंदगी से आपको दूर कर दे। उससे बेहतर तो वो गरीबी है, उससे बेहतर तो बीमारी है। बीमारी की तमन्ना मैं नहीं करता हूँ, आप बीमारी की तमन्ना कीजिए, लेकिन वो बीमारी जिसके जरिए से बंदा अल्लाह रब्बुल इज्जत के सामने अपने सर को झुकाने लगे। माशरे में ऐसे कितने लोग थे जो नहीं पहचानते थे मस्जिद क्या है, क्या है मस्जिद। अल्लाह कहता है पूछने वालों ने जुमा के दिन अपने बाप से, हाजी से, नमाजी से, वो बड़ा मशहूर वाक्य है, आज तक वो मशहूर है, अपने बाप से ऑफिस में बैठकर, दफ्तर बैठकर, हाजी, नमाजी, बाप, ना जाने कितनी बार हज किया, ना जाने कितनी बार उमरा किया, सवाल करता है कि अब्बा ये जुमा के दिन लोग इकट्ठा क्यों होते हैं, मस्जिद के सामने मकान है, मस्जिद के सामने गोडाउन है, मस्जिद के सामने ऑफिस है, बेटा बाप से ये सवाल कर रहा है कि ये मस्जिद में लोग जुमा के दिन इकट्ठा क्यों होते हैं। ये तो खैर बड़ा मशहूर वाक्य है। तो ये है कि वो आराम, वो लज्जत, वो राहत जो आपको अल्लाह के जिक्र से गाफिल कर दे, उससे बेहतर वो मुसीबत है, वो बीमारी है, वो बला है, वो आफत है जो आपको अल्लाह से करीब कर दे। तो मुसीबतों के जरिए से अल्लाह रब्बुल इज्जत जब बंदा सो जाता है, अपने आप को मुसाफिर ही नहीं समझता है, तो अल्लाह ताला आगाह करता है उसको, उठ, याद कर अपनी जिंदगी का सबक, जो सबक तुझको पढ़ाया गया था जिंदगी का, आखिरत का सबक, कब्र के अजाब का सबक, जो मौलवी साहब ने तुझको पढ़ाया था वो सबक याद कर, उठ और खड़े हो और बेदार होकर चल, ये तेरी मंजिल नहीं है, तेरी मंजिल आखिरत है और आखिरत में तुझको कामयाबी के साथ पहुंचना है। ये तो बहरहाल मेरे भाइयों एक तरीका है, एक रास्ता जो शरीयत ने बताया। आखिरी बात, समझने की बात, और हमेशा जब भी अल्लाह से हमारे दोनों हाथ उठें, हर दुआओं में हमको और आपको इस दुआ को शामिल करना चाहिए, वो है तौफीक, अल्लाह की मदद। शैतान से आप बचें बड़ी अच्छी चीज़ है, इबादत करें बड़ी अच्छी चीज़ है, दुआओं का अहतमाम करें बड़ी अच्छी चीज़ है, जिक्र असकार करें बड़ी अच्छी चीज़ है, लेकिन आखिरत की कामयाबी के लिए बेहद ज़रूरी जो चीज़ है इन तमाम चीज़ों के बाद, वो अल्लाह की तौफीक की ज़रूरत है। हमने बड़े नमाजियों को देखा, आपने भी देखा होगा, तौहीद परस्तों को देखा, आपने भी देखा होगा। देखिए आज एक्स मुस्लिम के नाम पर आपके मुंबई के इलाके का रहने वाला एक आदमी
मोहित परस्त था बाकायदा, बड़े करीब से लोग जानते हैं उसको, वो तो बाकायदा आया करता था, वो नौजवानों के हलके मेरे ख्याल से मशहूर भी है, आता था, बहुत ही मुतहर्रिक था दावत के मैदान में। आज देखिए एक्स मुस्लिम का लेबल लगाकर लोगों को दीन से रोक रहा है, गुमराह कर रहा है, कब किसकी गाड़ी पलट जाए। आगाज तो कई लोगों ने हमारे साथ इस रास्ते पर, सीधे रास्ते पर किया था, कई लोग इस सफर पे हमारे साथ निकले थे, कामयाबी के साथ निकल रहे थे, तौहीद परस्त थे, इबादत गुजार थे, जिक्र अस्कार करने वाले थे, मुतहर्रिक थे, दाई थे, मुबल्लिग थे, लेकिन आधे रास्ते में जाकर भटक गए, गुमराह हो गए। ना जाने कौन सी बात जहन से टकरा जाए, ना जाने आंखों से किस मंजर का सामना हो जाए, ना जाने जहन में कौन सी शुभात दीन के हवाले से, कुरान के हवाले से, अल्लाह के हवाले से बैठ जाए और आदमी जो सही ट्रैक है उसको छोड़ दे। ऐसे कितने लोग हैं। इसीलिए शरीयत ने कहा कि मुवाहिद हो ठीक है, इबादत भी करो, तौहीद परस्त बनो, अकीदा तुम्हारा अच्छा होना चाहिए, जिक्र अस्कार का एहतमाम करो, तमाम चीज़ें ठीक है, लेकिन याद रखो बंदो, अल्लाह रब्बुल इज्जत से तौफीक मांगना ना छोड़ो। तौफीक इतनी बड़ी चीज़ है कि ईरान से आया हुआ सलमान फारसी दर दर की ठोकरें खाकर नबी के दियार में आया, मदीने में आया, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सबसे करीबी सहाबी हो गया। ईरान से, फारस से आया हुआ सहाबी, और तौफीक की बात है कि नबी करीम अलैहिस्सलाम के छाया छत्र में, जिसको कहते हैं सोहबत में रहने वाले, आपके सगे चचा, आपकी हिमायत तक करने वाले चचा को तौफीक नहीं मिली तो ईमान की दौलत से महरूम हो गए। मरते दम तक कहा गया कि चचा आप ये कलमा पढ़ लीजिए, अल्लाह की वहदानियत की करार कर लीजिए, नहीं पढ़े, तौफीक की बात। इसीलिए शरीयत ने सिखाया कि जगह जगह पर अल्लाह से हिदायत मांगो, साबित कदमी की दुआ करो, हिदायत ही मांगो, हिदायत याफ्ता हो तो मजीद उस पर साबित कदम रहने की दुआ करो, तौहीद वाले हो तो तौहीद पर साबित कदम रहने की इस फिक्र से कि तुम्हारा खात्मा हो तो तौहीद पर दुआ करो, अल्लाह से तौफीक की दुआ मांगो। मेरे भाइयों, कहने का मतलब ये है कि ये जो बातें बताई गई हैं, सिर्फ इसका मकसद ये है कि हमें और आपको चाहिए कि हम अपनी ज़िंदगी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के तक़वे के साए में गुजारें, आखिरत की याद में गुजारें, मौत के बाद की जो असल ज़िंदगी है, जो ज़िंदगी कभी ख़त्म होने वाली नहीं है, जो सेहत कभी ख़त्म होने वाली नहीं है, जो कामयाबी कभी ख़त्म होने वाली नहीं है, उस ज़िंदगी को सामने रख कर दुनिया गुजारी जाए। अब देखें हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर जो लोग जिनकी वफ़ात हुई, कितना दिन इस ज़मीन पर रहे, ज़िंदा रहे, उनके कब्र की ज़िंदगी देखिए तो उनके हयात से ज़्यादा निकल आएगी। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम 950 साल ज़िंदा रहे, कब्र की ज़िंदगी देखिए तो उससे ज़्यादा की ज़िंदगी है। बड़े से बड़े उम्र दराज को देखिए, उनके कब्र की ज़िंदगी देखिए तो आपको उससे ज़्यादा मिलेगी। यानी पता ये चला कि जितना हम सांस के ज़रिए से जो हमारी ज़िंदगी है, कब्र की ज़िंदगी उससे कहीं ज़्यादा है। तो इस मंजर को अपने जहन में याद रखें, ऐसे मजलिसों में बैठें, ऐसे लोगों की सोहबत अख्तियार करें जो आपको आखिरत की याद दिलाएं, ऐसे आदमी से अपनी दोस्ती करें, ऐसे लोगों की सोहबत में, ऐसे मजलिसों को अख्तियार करें जिसमें बैठने से, जिनके साथ रहने से, जिनके साथ उठने से आपके अकीदे की इस्लाह हो, ईमान की फिक्र जागे, आखिरत के हवाले से बेदारी आए। अल्लाह ताला मुझको और आपको कहने सुनने से अमल की तौफीक अता फरमाए। आमीन व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। ऐसे ही फ़ायदेमंद इस्लामिक वीडियोस देखने और मनहज सलफ़ पर किताब व सुन्नत की तालीमात को आम करने में हमारा ताउन करें, ताकि आपके लिए ज़रियाए नजात, जन्नत के हुसूल का सबब, साथ ही माल में बरकत व इजाफे का जरिया भी बने। आमीन। जज़ाकअल्लाहु खैरन।